आज हम लगाने वाले हैं सीसीटीवी कैमरा। और इसमें मैंने देखो हार्ड ड्राइव लगा दी है। हार्ड ड्राइव लगाने के लिए एक केबल यहाँ लगानी है, एक यहाँ पे लगानी है, और उसको यहाँ सबके ये केबल साथ में आती है और पीछे से स्क्रू लगा देने हैं। इसमें बस इतना सा ही काम है। सबसे पहले आपको ये काम करना होता है, बाकी आपको दिखाते जाएंगे। अभी हम टेम्पररी कैमरे लगा रहे हैं, बाद में इनको अच्छे से लगाएंगे, लेकिन अभी बस ऐसे ही एक कैमरा लगाएंगे हम यहाँ पे और एक कैमरा लगा देंगे अभी बाहर जाके। तो अभी बस टेम्पररी काम हो रहा है, लेकिन कनेक्शन तो वैसे ही है, इसलिए मैं सोचा आपको दिखा दूँ एक बार।